फ्रेंच फ्राइज पूरा 1.5 kg था। इसमें से बस मैं 1 किलो खा सका हूँ। मैंने चैलेंज रखा था कि ये मैं 5 मिनट में ख़त्म कर पाऊँ, बट मैं ख़त्म कर नहीं पाया दोस्तों। बस अब रह गए आधा किलो रह गया, मतलब 500 ग्राम रह गया। तो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारे वीडियो को लाइक करो और शेयर करना मत भूलो दोस्तों। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आगे भी ऐसे बने रहना। चलो तब तक के लिए गुड बाय।